तो दोस्तों वो स्क्रीन का जो एसआरएस की चार टॉप हैं प्लस आरवी की जो टॉप हैं उनका लाइव टेस्टिंग चल रहा है। ठीक है, अभी अभी वीडियो आया है, मतलब थोड़ी 3-4 घंटे हो गए हैं समथिंग। तो हम देखने वाले हैं चार टॉप एसआरएस प्लस आरवी की, क्या कैसा बज रहा है, क्या है कुछ क्लियरिटी। तो आप क्या कहना चाहोगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो विदाउट इन्वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं। ओके, डायरेक्ट लुक्स दूर है ना, दूर है। ओके, आवाज तो अच्छा आ रहा है। लगा लेना, हाँ, ईयरफोन हेडफोन जो हो लगा लेना। वाला अमुक कूड़ा वाला। अच्छा है, लुक तो अच्छा दिख रहा है ना, जो रात आरवी में ओडियो दिखा देता ना तो आप अच्छा देख रहता सकते हो दोस्तों। है ना। बहुत ही बढ़िया। ये जो लाइटिंग है ये ना देखो। जलवा वाली, वो आरवी पावर और ओके। अच्छा दो दिखाई मोबाइल दे में रहा शूट है। कर रहा हूँ दोस्तों, दो बट दो भाई का मुझे मोबाइल है हाथ में समझ में तो नहीं रहे, चार ही थोड़ा बेस हैं मिस्टेकली हो या रहा है छह मतलब है या गूगल आठ नहीं है। खोल रहे, लेकिन ओके दोस्तों। अगर देखने को यहाँ मिल पे जाते हैं तो मजा आ जाता भाई। वीडियो इतना ही है, ठीक है। एक कंसर्न है कि बेस चार ही हैं या फिर छह हैं, क्योंकि जो फ्रंट साइड है उधर चार ही दिखाते हैं, चार के ऊपर चार हैं जो एसआरएच की हैं। जो चार टॉप हैं एसआरएच की, आवाज अच्छा है प्लस आरवी पावर सबको पता है, सब कहते हैं क्लियरिटी, लाउडनेस एंड क्लियरिटी। तो आप इस बारे में क्या कहना चाहोगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। ठीक है, ऐसे ही दूसरे वीडियो आते रहेंगे। तो जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया जरूर से कर देना, ताकि आपको मिलते रहे ऐसे 10 वीडियो रिव्यू और एंटरटेन के लिए। तो मिलेंगे। जय जोहर, जय आदिवासी।